ग्लो कर रहा है। आपको कैमरे में ब्लिंकिंग जैसा दिख रहा होगा, इस लेकिन ये ऐसा हो नहीं रहा है, एक कैमरे में ऐसा दिखता है। तो आप लोग देख सकते हैं एलईडी कितना तरीका से ग्लो कर रहा है। तो आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक जुगाड़ सचिन। हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप मेरे पास एक खराब एलईडी बल्ब पड़ा है। देख सकते हैं अच्छी तरीके से, ये 9 वाट का एलईडी बल्ब है जो कि खराब है। इसको चेक करके दिखाते हैं आपको। ये मेरे पास होल्डर है और देख सकते हैं इसको इसमें अच्छे तरीके से डाल दिए हैं। ये एलईडी ग्लो नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं ये तो ब्लिंकिंग कर रहा था। एलईडी में क्या होता है कि सबसे पहले कोई एलईडी जो है एक खराब होता है। तो इसको सबसे पहले हम शॉर्ट करके दिखाते हैं। अगर कोई एलईडी खराब होगा तो ये एलईडी ग्लो कर जाएगा। सबसे पहले सभी एलईडी को शॉर्ट करते हैं। ये सही है, ये भी सही है। फ्रेंड्स, ये मेरे ख्याल से सारा एलईडी सही है। इसका अंदर से प्रॉब्लम है सर्किट को। तो चलिए इसको सर्किट खोल के दिखाते हैं हम आप लोग को, और क्या प्रॉब्लम है इसको चेक करते हैं। तो सबसे पहले इसको हम होल्डर को खोल देते हैं इस तरीके से। होल्डर को खोलने के बाद इस कैप को निकालना पड़ेगा, ढक्कन को। तो आप कोई भी टेस्टर या किसी चीज से सुविधा पर निकाल सकते हैं। मेरे पास एक टेस्टर है, तो आपको खोल कर दिखाते हैं। और फ्रेंड्स बता दूं कि खोलना पूरा अच्छा तरीके से खुल जाएगा। और बता दूं कि चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट जरूर करें। ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में जरूर बताएं। तो चलिए फटाफट से खोलकर दिखाते हैं हम आप लोग को। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, इसको मैं अच्छे तरीके से ढक्कन खोल दिया ढक्कन को। सोचा और फिर मैं ये एलईडी जो तार है इसको डिसोल्डरिंग कर लेते हैं इस तरह से। और इसको कैप को अच्छे से इस तरह से निकाल देना है। और निकालने के बाद ये हमारा पीछे का है, ये देख सकते हैं, ये भी मेरा खुल गया। और फिर ये एलईडी जो है इसको यहाँ से निकालने के लिए पीछे से सोल्डरिंग की मदद से इसको निकाल देंगे। तो चलिए इस सोल्डरिंग की मदद से इसको हम निकाल देते हैं सर्किट को। सोल्डरिंग को हिट कर देख सकते हैं। आपको पीछे से कुछ इस तरह से सोल्डरिंग को रखना है। तो देख सकते हैं सर्किट को निकाल दिया अच्छे तरीके से। और इस सर्किट में देख सकते हैं मैं इतना सही है मेरा सर्किट है। इस सर्किट में सब कुछ सही ही लग रहा है मेरे ख्याल से। तो देख सकते हैं मेरा ये जो ट्रांसफार्मर है, आप लोग देख सकते हैं ट्रांसफार्मर है। ये ट्रांसफार्मर जल चुका है, आप लोग अच्छे तरीके से देख सकते हैं। ये जो ट्रांसफार्मर है ये जल चुका है। इसी के कारण मेरा ब्लिंकिंग का प्रॉब्लम हो रहा था। ये थोड़ा सा जल रहा था और नहीं चल रहा था। तो ये ट्रांसफार्मर को चेंज करेंगे। देख सकते हैं ट्रांसफार्मर हिल भी रहा है और फिर ये जला जला दिख रहा होगा आप लोग को। तो चलिए इसको चेंज करने के लिए कोई भी आपके पास खराब एलईडी का सर्किट इसी तरह का सा होगा तो उससे ट्रांसफार्मर निकालते हैं। चलिए फ्रेंड्स, मैंने ट्रांसफार्मर को चेक किया तो ट्रांसफार्मर मुझे सही लगा था। तो इसमें एक हमने न्यू एलईडी जो है उसमें लगा कर चेक किया तो एलईडी ग्लो कर रहा था, यानी कि मेरा ट्रांसफार्मर सही है। और ट्रांसफार्मर को चेक भी किया था। तो आपको दिखा सकते हैं, देख सकते हैं ये मेरा सर्किट है। और इसमें देख सकते हैं लाइन को हम इसमें टच कर रहे हैं तो एलईडी मेरा ग्लो कर रहा है। आप देख सकते हैं मेरा ट्रांसफार्मर मेरा सही था तो एलईडी खराब था। तो चलिए इसको पहले हम इसको डिसोल्डरिंग करके एलईडी में फिट कर देते हैं। और बता दूं आपको, तो ये जो मेरा एलईडी है इसको हम डिसोल्डरिंग कर देते हैं। सबसे पहले इसको सोल्डरिंग से हटा देते हैं। और सोल्डरिंग से हटाने के बाद ये जो हमारा एलईडी का ढक्कन है इसमें जिस तरह से निकाला था उस तरीके से इसमें फिट कर देना है। चलिए फटाफट से फिट करके आपको दिखाते हैं। और वीडियो को पूरा देखें, नहीं तो समझ नहीं आएगा। चलिए फटाफट इसको हम अच्छे से इसमें डालकर सोल्डरिंग करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आपको इस तरह से इसमें सोल्डरिंग कर दी है जिस तरह से था। और फिर ये मेरा एल्युमिनियम का ढक्कन जो है इसमें हीट को इसमें अच्छे से डाल देते हैं। देख सकते हैं डाल देने के बाद ये जो हमारा ढक्कन है इसको हम हमारे खराब एलईडी को निकाल दिए हैं और इसको न्यू एलईडी इसमें सोल्डरिंग फिट करके और यहाँ पे इसमें सोल्डरिंग कर देते हैं। चलिए फिर इसको इसमें डाल देते हैं हीट सिंक को।
आपको भी कुछ इस तरीका से करना है। और बता दूं ये वीडियो कोई फेक नहीं है, पूरा रियल वीडियो है। आपको भी इसी तरीका से बनाना है। कोई भी एलईडी खराब हो तो देख सकते हैं, इसको इसमें डाल देंगे अच्छे तरीका से। और डालने के बाद जो हमारा एलईडी बल्ब है इसको हम इसमें नेगेटिव पॉजिटिव को देखकर सोल्डरिंग कर देते हैं। ये हमारा पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो नेगेटिव में काला तार को और पॉजिटिव में रेड तार को अच्छे से सोल्डरिंग कर देना है आपको भी कुछ इस तरीका से। और फिर इसका ढक्कन इसमें डाल देना अच्छे तरीका से। इसको और अंदर डाल देना, पहले अच्छे से नहीं लग रहा था तो। और फिर इसका ढक्कन इसमें लगा देना है। देख सकते हैं इजली लग चुका है। अब इसका टेस्टिंग करके दिखाते हैं हम आपको कितना तरीका से ये ग्लो कर रहा है। ये हमारा होल्डर है, देख सकते हैं। और देख सकते हैं एलईडी कितना अच्छे तरीके से ग्लो कर रहा है। आपको कैमरे में ब्लिंकिंग जैसा दिख रहा होगा, ऐसे लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है, ये कैमरे में ऐसा दिखता है। तो आप लोग देख सकते हैं एलईडी कितना तरीके से ग्लो कर रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। और वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।